इनका कहना है कि इनके घर में ना एक ब्रीदिंग साउंड आ रही है, कैसे कोई सांस ले रहा है और कोई है नहीं। मैं आपको मैसेज पढ़ के सुनाता हूँ कि भैया आई नीड हेल्प। एक रात को माई फ्रेंड केम टू स्टे एट माई प्लेस। हम लोग एक बेड पर सोए थे। मुझे फील हुआ कि शी पुश्ड मी एंड सेड कि दरवाजा खोल, एंड आई हर्ड एंड फेल्ट द टच, पर वो नहीं थी। अब देखिए, ना तो मैं कोई पैरानॉर्मल एक्सपर्ट हूँ और ना ही कोई डॉक्टर, लेकिन इस एग्जाम्पल के जरिए मैं आपको एक चीज के बारे में बताना चाहूंगा, टैक्टाइल हेलुसिनेशन। ये एक ऐसा एक्सपीरियंस होता है जिसमें आपको ऐसा लगता है कि आपकी स्किन या बॉडी पर कोई सेंसेशन हुई हो, जैसे कोई छू रहा हो या कोई रेंग रहा हो या आपकी बॉडी का कोई पार्ट किसी ने दबाया हो, लेकिन असल में वहां ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा होता है। ये सिर्फ हमारे दिमाग का एक भ्रम होता है, जैसे ऑडिटरी हेलुसिनेशंस, जिनमें हमें कभी कभी लगता है कि कोई हमारा नाम पुकार रहा है या हमें एक गाना सुनाई दे रहा होता है जो कि वहां होता ही नहीं है। याद रखें, हम हमेशा अपने सेंसेस को ट्रस्ट नहीं कर सकते।